आज तो इतना जोर से मारूंगा कि इसे आसमान में पहुंचा दूंगा। अरे ये मारने गया तो क्या खुद है, ही गिर इसने गया। तो मेरी कमर ही तोड़ दी। जिंदा रहा तो आज के बाद कभी फुटबॉल नहीं खेलूंगा। फुटबॉल अरे नहीं क्या खेलेगा। हो गया भाई, वो फुटबॉल खेलने में मेरी कमर टूट गई। कमर अबे टूट कैसी गई बात कर गाइस। रहा है, चल तो देखते हैं। ये रहा भाई। अरे इसे तो मैं यूं मार दूंगा। बाप रे, ये फुटबॉल तो सच में खतरनाक है। ऐसे ही इसने तो मार मुझे दे। भी नहीं छोड़ा। अबे तुम दोनों को क्या हो गया भाई? वहाँ एक फुटबॉल पड़ा है, उसने हम दोनों को घायल कर दिया। ये कैसी बात कर रहा है, चल तो देखते हैं। ये देख भाई, इसी ने हम दोनों को घायल किया। जरा साइड हटना तो मैं एक शॉट मार के देखता हूँ। ये भी मारने गया तो ये भी गिर बाप गया। रे, ये फुटबॉल तो सच में खतरनाक है।